मेरा नज़र एक ताला पे पड़ा। फिर क्या, मैंने उसे अपने हाथों में उठा लिया और सोचा कि क्या इसको मैं फ्रिज में 24 घंटे के लिए रख दूँ तो क्या ये ताला नॉर्मल उसी तरीके से काम करेगा। तो कि फिर क्या, मैंने इसे फ्रिज में रख दिया और 24 घंटे के बाद इसको मैं निकालूंगा। तो 24 घंटे हो गए हैं, चलो इसको निकालते हैं। 24 घंटे के बाद मैंने निकाला तो ये काफ़ी ठंडा हो गया था। मैंने अब इसे हाथ में रखा, ओह ये मेरे हाथ में बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा है। मैं क्या करूँ, सामने में एक इसमें मैंने रख दिया और मैं इसे लगाने की काफ़ी कोशिश करता हूँ। सिंगल हाथों से नहीं लगता, लेकिन डबल हाथ से लगाता हूँ तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन थोड़ा सा ये एनर्जी कंज्यूम ज़्यादा करता है, बट सब वैसे ही है।